बिस्मिल आज मैं एक इंतई अहम मसले पर फिर आपसे मुखातब हूँ आपसे गुजारिशात करना चाहता हूँ कुछ अर्सा पहले भी मैंने अर्ज किया था बहुत अरसे से मुल्क के अंदर एक फ्रॉड हो रहा है एक जुल्म और जबर हो रहा है पूरा रियाती ढांचा पुलिस सारी इंतज़ामिया उसको कोशिश तो कर रही है उस लड़ाई लड़ने की लेकिन हमें भी अपने तौर पर ऐसे मुजरमों का ऐसे ए, खुदा खासा ये जो जालिम लोग हैं इनका चेहरा देखना चाहिए हमें इन लालचों में नहीं आना चाहिए मसलन सस्ती गाड़ियों सस्ते ट्रैक्टरों सस्ती भैंसें गायें, इनको ख़रीदने के लिए लोग आपको दूर दराज के इलाकों से फ़ोन करते हैं व्हाट्सएप पे कॉलें कर कर, कर कर लेते हैं या सोशल मीडिया के ज़रिए आपको पैगाम देते हैं और फिर आपको बहला फुसला के लालच दे के वहाँ कैद कर लेते हैं अगवा कार है। इस वक्त पुलिस ने ए, बड़ा एक बहुत बड़े पैमाने पे ऑपरेशन लॉन्च किया हुआ है उन लोगों के ख़िलाफ़ लेकिन मैं आपसे भी गुज़ारिश करूँगा कि अगर कोई दूर दराज के इलाके का बंदा आपको सस्ती चीज़ें बेचने की बातें करता है आपको लालच देता है तो खुदारा अपने आंखों को खुला रखें अपने दिमागों को इस्तेमाल करें क्यों आप इस लालच में आके अपनी जिंदगियों को ख़तरे में डालते हैं अपने अजीजों अकरबा को इतनी परेशानी में पूरी रियासत परेशानी में होती है और फिर भी जान नहीं छूटती फिर वो आपके ऊपर तशद करते हैं वहाँ वो पीछे तस्वीरें भेजते हैं वालदे परेशान होते हैं इसी तरह एक और बड़ा घनावना काम शुरू है कि हमारे नौजवानों को लड़कियों के ज़रिए फ़ोन करा के शादी के बहाने लालच करा के वो उनको बुला लेते हैं और फिर उसको बुला के वही वो भी इसी मरबरहले का शिकार हो जाते हैं वो भी लोगों को लालच दे के इस काम का शिकार करते हैं और इससे ये एक इंतहाई घनाओं ना करो पर बहुत तकलीफरत है खुदा के लिए अपने आप को बचाइए अपने वालदे पर रहम कीजिए और इस रियासत को इसकी कैपेसिटी के मुताबिक चलने दीजिए पुलिस को जहाँ लाइन फोरसेज को भी उनकी मदद कीजिए और दूसरा जो इससे भी बड़ा ज़रूरी इशू है मैं उसकी तरफ अपनी तमाम बहनों का अपनी बच्चियों का उनकी तवज्जो चाहता हूँ अपने तमाम वालदेन की तवज्जो चाहता हूँ कई इलाकों से लोग दूर दराज से हमारी बच्चियों को टेलीफोनों के जरिए सोशल मीडिया के जरिए वो रबते करते हैं और रबते करके उनको बहला फुसला लेते हैं ये कई के केसेस हो चुके हैं दसियों बल्कि दसियों से भी ज़्यादा केसेस हो चुके हैं वो बच्चियों को बहला फुसला के ले जाते हैं वहाँ जा के उन बच्चियों के साथ इंतहाई खौफनाक हरकत की जाती है कुछ तो शादी के बहाने ले जाते हैं कुछ उनको तक कर देते हैं मेरी वालदेन से भी गुजारिश है मेरी अपनी बहनों और बच्चियों से भी गुजारिश है खुदारा गौर करें अपनी इज्जतों का ख्याल करें अपने वालदे की इज्जतों का ख्याल करें इस तरह माशरे के अंदर फ्रॉडिए आपकी ज़िंदगी आपकी इज्जतों आपके ख़ानदान की इज्जतों से खेलते हैं और वालदे बेचारे बेबस होते हैं ना पुलिस वहां पूरी तरह मदद कर पाती है ना कोई और जराए वो कई दफ़ा शादी का लालच देते हैं बहाने से निकाह करते हैं फिर बाद में सारा कुछ तोड़ के वो खरीदो फरोख्त के अमल में उनको डाल देते हैं मैं वालदे को भी कहूँगा कि अपने बच्चों को सारी फैसिलिटीज तो देनी है लेकिन उन पर जरूर नजर रखें और अपनी बच्चों को कहूँगा खुदारा बचे ये जिंदगी बड़ी कीमती है इस तरह इन फ्रॉडियों के कब्ज़े में मत आए अपनी ज़िंदगी को बर्बाद मत करें होश से रहें अभी भी बहुत सारे केसेस इस वक्त भी हैं जिनको हम हल करने की कोशिश कर रहे हैं कुछ हल हो पाते हैं कुछ हल नहीं हो पाते और वहां जाके ज़िंदगी बड़ी तकलीफ़ दे यहां यहाँ जो आपका अगर अगर फ़र्ज़ करें कोई घरेलू मसला है भी तो उसके बावजूद मैं आपको यकीन से कह रहा हूं इस मसले से वहां जाके आपको कई गुना ज़्यादा खौफनाक मसाइल का सामना करना पड़ता है अल्लाह ताला हमें इस जब, इस जबर से खुदान खालसा इन इकदाम से महफूज रखे मैं फिर कहूँगा अपनी बहनों से बच्चियों से वालदे से कि इसका ख़्याल करें अपनी इज़्ज़तों का ख्याल करें और वालदान अपने बच्चों को सहूलतें दें लेकिन उनके ऊपर थोड़ी बहुत नज़र रखे माओ की जिम्मेदारी है कि वो ख्याल करें आज हर घर में फ़ोन है हर बंदे के पास फ़ोन है और ये बच्चे किस तरह की बातें करते हैं किस तरह के फ़ोन करते हैं किस तरह के मैसेजिंग करते हैं ये ज़रूर देखिए और हमारी अक्सर सादा लो बच्चियां उनके कब्जे में आ रही हैं बच्चे मैं फिर बार बार आपसे गुजारिश कर रहा हूँ क्योंकि मैंने कई इस तरह के केसेस देखे हैं और उनको हल करने की कोशिश की है खुदा अपना अपने बच्चों अपने वालदेन का अपने कृपा का और इस माशरे का ख्याल करें बहुत शुक्रिया